अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सैयद उसामा अली है बर्ड्स वैली, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ बताऊं मज़े की कि क्राउड माशाल्लाह आप देख रहे होंगे कितना आउट क्लास है, ठीक है। ये साल में एक बार मौका आता है, ठीक है। और माशाल्लाह आज मैंने देखा कि काफ़ी आवाम है माशाल्लाह। तो मैं अपने सारे दोस्त यारों को बोलूँगा कि डियर आए हैं आप यहाँ। 22 आज 22 था, 23, 24, 25 3 दिन ज़ाया नहीं करें, क्योंकि ज़ाया कर दिए तो फिर बार बार नहीं आते, साल में एक बार मौका आता है। और सेल्फी लेने के लिए इंतज़ार है, मकाऊ, ग्रे पैरेट और मेरे पास मोर भी है, ठीक है। तो वेट हो रहा है आपका, वेटिंग फॉर यू।